आइए फिर से जानते हैं कि मूवीज में साउंड इफेक्ट्स कैसे बनाए जाते हैं। सबसे पहले जब मूवीज में तूफान आने की और बादल गरजने की आवाज निकालनी होती है तो ये लोहे के शील्ड का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट, जब मूवीज में या कार्टून में हवा के चलने की आवाज निकालनी होती है तो उसके लिए एक पूरा इंस्ट्रूमेंट होता है। नेक्स्ट, जब इन्हें सांप के रेंगने की आवाज निकालनी होती है तो उसे ये हाथों को रेत पर रगड़ कर निकालते हैं।